दोस्तों, ये लड़की जंगल के रास्ते से अपने घर जा रही होती है। तभी रास्ते में इस लड़की को नींद आ जाती है और लड़की एक पेड़ के नीचे बैठकर सो जाती है। तभी वहां कुछ कीड़ियां और कीड़े लड़की के कान के अंदर घुस जाते हैं। इसके बाद लड़की तुरंत अस्पताल जाती है। अब डॉक्टर इसका ट्रीटमेंट किस तरह करते हैं, आइए 3D एनिमेशन वीडियो के द्वारा समझते हैं। लेकिन उससे पहले वह माँ जो हर हाल में अपने बच्चों की रक्षा करती है, आज देखते हैं उस माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है। और कमेंट में माँ जरूर लिख देना। सबसे पहले डॉक्टर एक चिमटी लेकर सभी कीड़ों को हटा देते हैं और छोटी कीड़ियों को भी हटा देते हैं। उसके बाद कान के अंदर से बड़े कीड़े को बाहर निकाल देते हैं और उसके अंडों को भी बाहर निकाल देते हैं और एक बहुत असरदार दवाई लगा देते हैं। फिर कुछ समय बाद लड़की ठीक हो जाती है।